तो अगर आपको भी बहुत ज़ोरों की भूख लग रही है और आपके भी फ्रिज में बस बॉयल किए हुए आलू है तो आज की रेसिपी आपके लिए। पर रेसिपी बताने से पहले आप मुझे कमेंट करके ये बताइए कि आपको आलू की रेसिपी खाने में कैसा लगता है। मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो सबसे पहले मैंने बॉयल किए हुए आलू ले लिए, फिर मैंने उसे अच्छे से छील लिया। छीलने के बाद फिर मैंने दोनों हाथ की हेल्प से हल्का प्रेस कर लिया है। उसके बाद मैंने ऐसे ही सारे आलू को कर लिया है। फिर मैं इसे सेलो फ्राई करूँगी। तो सेलो फ्राई करने के लिए मैंने इसे पैन में ऑयल दे दिया, फिर मैंने इसे सेलो फ्राई कर दिया। जब पोटैटो का रंग अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया तो फिर मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया। उसके बाद मैं इसमें मसाला दूँगी। तो मसाले मैंने इसमें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, जीरा पाउडर, चिली फ्लेक्स, चाट मसाला देकर के अच्छे से मिक्स कर दिया। अगर आपको कोई और भी मसाला पसंद है तो आप वो ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। फिर उसके बाद मैंने इसके ऊपर से भुजिया दिया है, पर अगर आपके पास धनिया पत्ती हो तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा, उसे खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बन के तैयार है मसाला पत्ते, तो ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप ट्राई कीजिएगा।